वेलकम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? दिस इज द थर्ड लेक्चर ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स. इन प्रीवियस लेक्चर्स वी हैव स्टडीड अबाउट द जनरल इंफॉर्मेशन ऑफ द बायोमोलिक्यूल्स एंड द कार्बोहाइड्रेट्स एंड द प्राइमरी एक्सप्लेनेशन अबाउट द कार्बोहाइड्रेट्स, इट्स क्लासिफिकेशन एंड देन द नोमेनक्लेचर. ओके, एंड इन द फर्स्ट लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज बेस्ड ऑन इट्स द केमिकल प्रॉपर्टीज. एंड नाउ टूडे फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टेक द प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज एंड देन आफ्टर द डीएल नोमेनक्लेचर ऑफ द ग्लूकोज. ओके, एंड सम लिमिटेशंस ऑफ द स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज गिवन बाय द फिशर साइंटिस्ट. ओके स्टूडेंट्स, सो लेट्स स्टार्ट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल टुडेज टॉपिक इज प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज. नाउ द फर्स्ट प्रिपरेशन इज फ्रॉम सुक्रोज. ओके, सो फर्स्ट प्रिपरेशन इज फ्रॉम सुक्रोज. स्टूडेंट्स, द स्ट्रक्चर ऑफ सुक्रोज इज C12, H22 and O11. This is the structure of sucrose. And when in presence of H+, generally as an acid, we are taking dilute HCl or dilute H2SO4. And in presence of alcohol, when sucrose is hydrolyzed, so here hydrolysis reaction takes place, one water molecule is added into it and we are getting glucose, its formula C6H12O6, and fructose, same formula C6H12O6, and here we are getting glucose and fructose, and then from this mixture glucose is separated. Okay, again sucrose, one water molecule is added into it, then we are getting glucose and fructose in presence of alcohol. So in a reaction, alcohol word is not given, but in explanation it is given. Here generally as an H+, dilute HCl or dilute H2SO4 is taken, so that H+ is used as a catalyst. And remember, mixture is heated. That's why here we are writing delta. So this one is our first preparation from sucrose. Sucrose ka formula we know, C12H22O11, and glucose and fructose. Okay, if we add glucose and fructose, total formula C12H24 and O12, and if H2O is removed from it, then we are getting sucrose back. So first preparation is O. Second is from starch. So that's the formula of starch is C6H10O5, 10 times. This is the formula of starch. So here NH2O, N number, innumerable units of water molecules are added into the starch. Whenever starch is heated at 393 Kelvin temperature and 223 bar pressure, so at that time we are getting N molecules of C6H12O6,
innumerable units of glucose are obtained. So this is the preparation of glucose, and this is the industrial preparation. Means this method is used for the industrial production. Okay, so there are two preparations again. Number one, from sucrose. Okay, simple reaction. And number two, it's from starch. Okay, NH2O are taken at 393 Kelvin temperature and 223 bar pressure, and N units of glucose are obtained. So these are the preparations of glucose. Number one, from sucrose, and number two, from starch. अगर स्टार्च का फॉर्मूला हमें लर्न नहीं होता है तो सिंपल स्टूडेंट्स, वी नो दैट द फॉर्मूला ऑफ ग्लूकोज इट इज C6H12O6. H2O इसमें से माइनस कर दो, सो C6H10 एंड O5. सो दिस N टाइम्स इज द फॉर्मूला ऑफ स्टार्च, इज इट ओके? नेक्स्ट. नाउ स्टूडेंट्स, द नेक्स्ट थियोरी इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. सी, it's about the DL nomenclature. It is about DL nomenclature. See, this method is a nomenclature method for the chiral compounds. Means the compound which contains asymmetric carbon, and we know that asymmetric carbon means, so asymmetric carbon means the four valency of carbon atom. We know that the valency of carbon is four, and the four valencies of such carbon are satisfied by different functional groups. So it is known as asymmetric carbon. Again, asymmetric carbon means four valencies of carbon atom are satisfied by different functional groups. चलो इसका एक basic compound हम लेते हैं. It is glyceraldehyde. See, glyceraldehyde, its formula is similar to glycerol. Glycerol means propane 1,2,3 triol. Propane, three carbon atoms, and there are three OH groups. Again, there are three OH groups. Okay, and these are attached with three carbon atoms. So this is our glycerol. And this CH2OH is converted into CHO, that is aldehyde group. So it's a formula of glyceraldehyde, and the formula is CHO, then CHOH. Again, CHO. Then CHOH, and then CH2OH. Okay, see, consider the middle carbon atom. So in middle carbon atom, this carbon atom is a asymmetric carbon atom, means chiral or chiral carbon atom. So this is chiral carbon atom. Chiral carbon atom means this carbon atom has four valencies, and these four valencies are satisfied by different functional groups. See, first is H, another is OH,
Another is CH2, and the last one is CH2OH. So this carbon atom is chiral carbon atom because four valencies are satisfied by different functional groups. Now, consider this. Glyceraldehyde. तो ग्लिसराल्डिहाइड में हम क्या करेंगे, ध्यान से देखो कि ये जो फोर वैलेंसीज हैं उसमें हम, अगर मुझे डीएल नोमेनक्लेचर नाम देना है, डीएल नोमेनक्लेचर, तो डीएल नोमेनक्लेचर में जनरली पोजीशन ऑफ ओएच इज कंसीडर्ड कि ओएच कहां पे है। और ये जो मेथड है वो हमने डेक्सट्रोर लिवो पढ़ा है, डीएनएल। तो ये डीएनएल और ये कैपिटल डी एंड कैपिटल एल बोथ आर डिफरेंट विथ ईच अदर। ये D और L हम डिसाइड करेंगे बेस्ड ऑन द पोलरीमीटर। पोलरीमीटर इंस्ट्रूमेंट याद होगा कि प्लेन पोलराइज्ड लाइट इज पास्ड थ्रू द सैंपल व्हिच कंटेन्स सच किराल कार्बन एटम, और फिर जब भी हम पास करेंगे तो उसका प्लेन पर्टिकुलर टाइप पे वो रोटेट होगा, और जिस साइड पे रोटेट होगा उस हिसाब से हम डेक्स्ट्रो और लिवो बताएंगे। डेक्स्ट्रो कब बताएंगे, व्हेन एवर द प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इज रोटेटेड टू राइट हैंड साइड। तो जब राइट हैंड साइड रोटेट होगा तब हम उसको हम बोलेंगे डेक्स्ट्रो कंपाउंड, मतलब वो डेक्स्ट्रो आइसोमर होगा। और लिवो कब होगा, व्हेन प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इज रोटेटेड टू लेफ्ट हैंड साइड। तो यहां पे अगर मैंने पहले एक स्ट्रक्चर आपको ऑन पेपर ड्रॉ कर दिया, ऑन अ पेपर वी हैव ड्रॉन और ऑन अ बोर्ड वी हैव ड्रॉन दिस स्ट्रक्चर, सो एट दैट टाइम इट्स नोमेनक्लेचर इज डन बेस्ड ऑन दिस डीएल, एंड दिस डी एंड एल आर डिफरेंट फ्रॉम स्मॉल डी एंड स्मॉल एल। अब याद हो तो इसकी साइन प्लस थी और इसकी साइन नेगेटिव थी, तो ये इंडिकेट ऐसे होगा कि इट इज डी, इट इज डी मीन्स इट इज डी प्लस ग्लिसराल्डिहाइड। अगेन इट इज डी प्लस ग्लिसराल्डिहाइड। तो ये जो कार्बन एटम है उसमें OH कौन सी साइड लिखा है हमने, राइट हैंड साइड, सो इट इज डी। और प्लस का मतलब हुआ, प्लस का मतलब हुआ इट कैन रोटेट द प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट टू राइट हैंड साइड। तो ये डी और ये प्लस। अब इसकी अगर हमने मिरर इमेज ड्रॉ की स्टूडेंट्स, मिरर इमेज, तो इसकी मिरर इमेज ऐसी होगी, देख लो, जिसमें सी एच ओ सी एच हम इस साइड लिखेंगे, ओ एच हम इस साइड लिखेंगे, और यहां पे सी एच टू ओ एच, ओके, यहां पे होगा सी एच टू ओ एच। और अब इसको हम बोलेंगे एल माइनस ग्लिसराल्डिहाइड, ओके। तो ये हुआ अपना ग्लिसराल्डिहाइड, उसमें L, L का मतलब होगा हियर OH इज रिटन एट राइट हैंड साइड, और माइनस का मतलब हुआ कि इसने प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट रोटेट किया लेफ्ट हैंड साइड पे। तो अगेन दोनों हम जनरली साथ में लिखेंगे, बोथ आर डिफरेंट विथ ईच अदर, हियर कैपिटल D एंड कैपिटल L इज रिटन बेस्ड ऑन द स्ट्रक्चर विच इज गिवन टू यू ऑन अ पेपर, and here plus and minus sign indicates the actual isomer. तो ये जो capital D और capital L है ये इस हिसाब से decide होते हैं। तो students अब हम फिर से एक बार चलो glucose का structure पहले हम draw करते हैं, exact structure। तो ध्यान से देखना, it is CHO, then 1, 2, 3, 4, 5 and then CH2OH, ओके okay? और एक चीज यहां पे हम नंबर्स लिख देते हैं, चलो चलो जस्ट अ मिनट, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम नंबर लिख देते हैं यहां पे। तो एक्चुअल स्ट्रक्चर ऐसे होगा, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ एंड देन सिक्स्थ, ओके। जब भी ये स्ट्रक्चर हम ड्रॉ करें तो एक नंबर हम याद रखेंगे, कौन सा पता है, थर्ड वन। थर्ड में हम OH और H की पोजीशन इनवर्ट इंडिकेट करते हैं,
because it is exact structure. Continue. बाकी के तो as it is, HOH, HOH, HOH. हमेशा याद रखना थर्ड की पोजीशन चेंज होगी. जब भी मैं थर्ड नंबर बोलू ग्लूकोज में तो आपको याद आ जाना चाहिए उसमें OH और H इन्वर्ट है. कंटिन्यू. सो दिस इज D प्लस ग्लूकोज. ओके, D प्लस ग्लूकोज. ओके चलो, अब इसका अगर हमने इन प्रेजेंस ऑफ ब्रोमीन वाटर अगर हमने इसका ऑक्सीडेशन किया तो स्टूडेंट्स याद करो क्या था. CHO वॉज कन्वर्टेड इंटू COOH. अगेन दिस CHO वॉज कन्वर्टेड इंटू COOH. सो स्ट्रक्चर इज COOH, देन आफ्टर C, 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 1, 2, 3, 4 एंड देन CH2OH. ओके, तो यहां पे ये जो बाकी का पार्ट है ना बीच में 2, 2, 4 वो एज इट इज यहां पे कॉपी हो रहा है. तो चलो फिर से कॉपी कर देते हैं फास्ट. तो यहां पे होगा HOH, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ. फोर्थ पे HOH, फिफ्थ पे HOH. अब स्टूडेंट्स याद करो थर्ड नंबर, थर्ड नंबर, तो थर्ड नंबर जब भी हम बोलेंगे तब इन्वर्ट हम लिखेंगे. ओके, नाउ इट्स नेम इज डी, देन प्लस, देन ग्लूकोनिक एसिड. ओके चलो, कैपिटल डी की कैसे लिखा, प्लस कैसे लिखा, तो चलो प्लस तो आपको समझ में आ जाना चाहिए. अब यहां पे इतने बीच में किराल कार्बन एटम कितने हैं देख लो स्टूडेंट्स, 1, 2, 3 और 4. तो हमें याद रखना है कि जो ग्लिसराल्डिहाइड था, ग्लिसराल्डिहाइड का स्ट्रक्चर क्या था स्टूडेंट्स, एक बार फिर से लिख देते हैं, CHO, HOH, then CH2OH. तो याद करो ग्लिसराल्डिहाइड में हम क्या करते थे, तो यहां पे ये जो पार्ट है वही पार्ट हम ये वाला कंसीडर करेंगे. देख लो ओके, और उसमें जो फिफ्थ नंबर और ये वाला नंबर, तो इस नंबर में हम ये देखेंगे कि यहां पे सेम है, देन इट इज डी. देख लो यहां पे भी इसको डी, कैपिटल डी क्यों लिखा, क्योंकि ये जो CH2OH के जो ऊपर का पार्ट है यहां पे, जस्ट अ मिनट स्टूडेंट्स, आई मेड अ मिस्टेक हियर, एच एंड ओ एच. ओके, तो इसके जैसा ही पार्ट यहां पे रिपीट हो रहा है, तो रिपीट हो रहा है तो इसका मतलब है यहां पे हम लिखेंगे कैपिटल डी. ओके, इसके जैसा ही देख लो, HOH, HOH, CH2H, CH2H, और यहां पे भी वो पार्ट ऐसा ही है. ओके, तो इसको हम बोलेंगे डी प्लस ग्लूकोनिक एसिड. सिमिलरली स्टूडेंट्स याद करो कि व्हेन एवर ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज्ड बाय कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, सो एट दैट टाइम ऑक्सीडेशन रिएक्शन टेक्स प्लेस एंड फर्स्ट एंड सिक्स्थ दोनों COOH में कन्वर्ट होते थे. ओके, सो इफ वी ड्रॉ द स्ट्रक्चर अगेन, COOH सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ में भी COOH. ओके चलो, यहां पे एच एंड ओ एच, एच एंड ओ एच, एच एंड ओ एच, और थर्ड नंबर पे क्या आएगा बोलो, थर्ड नंबर पे क्या आएगा, OH एंड H. ओके स्टूडेंट्स, OH एंड H यहां पे आएगा, तो इसका नाम है D प्लस सैकेरिक एसिड. ओके, याद आया, दो COOH देन सैकेरिक एसिड, और थर्ड नंबर का हमें याद रखना है. ओके स्टूडेंट्स, तो इससे ये पता चलता है यहाँ पे कि डी प्लस ग्लूकोज, डी प्लस ग्लूकोनिक एसिड, डी प्लस सैकेरिक एसिड, तो तीनों में जो कैपिटल डी लिखा है वो जो फिफ्थ नंबर में ये जो रिपीट हो रहा है ना जो पार्ट,
लास्ट में, सेकेंड लास्ट, तो सेकेंड लास्ट का जो भी H और OH का पोजीशन है उस हिसाब से हम D या L डिसाइड करेंगे। और इसके हिसाब से अगर हमने D प्लस ग्लूकोज लिखा और L माइनस ग्लूकोज लिखा तो इन दोनों का स्ट्रक्चर क्या होगा स्टूडेंट्स, चलो ड्रॉ करते हैं अभी। तो फर्स्ट इज CHO, देन सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ एंड देन सिक्स्थ CH2OH। सो दिस वन इज द लीनियर स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज। अगेन स्टूडेंट्स नंबर थ्री, थ्री नंबर में हम क्या करेंगे OH एंड H, चलो हर एक का नंबर लिख देते हैं अभी, 1, 2, 3, 4, 5 एंड देन 6। सिमिलरली यहां पे CHO, देन C, 1, 2, 3, 4, 5 एंड देन सिक्स पे CH2OH, ओके। और यहां पे ये कैपिटल डी ये कैपिटल एल बोथ आर मिरर इमेजेस ऑफ इच अदर, सो हियर वी विल राइट लाइक दिस, हियर OH एंड H, OH देन H, OH एंड देन H, और थर्ड पे क्या होगा H एंड OH, ओके थर्ड पे आएगा H एंड OH, एंड अगेन वी कैन राइट एनी स्ट्रक्चर बेस्ड ऑन द पोजिशन ऑफ H एंड OH ऑन फिफ्थ कार्बन एटम, दिस फिफ्थ कार्बन एटम। सिमिलरली यहां पे देख लो, तो इस हिसाब से हम कैपिटल D और कैपिटल L डिसाइड करेंगे, और ये जो प्लस एंड माइनस साइन है इट विल बी डिसाइडेड बेस्ड ऑन द रोटेशन ऑफ द प्लेन ऑफ पोलराइज्ड राइट, पोलराइज्ड राइट कौन सा साइड रोटेट होगी इस हिसाब से वो डिसाइड होगा। ओके स्टूडेंट्स नेक्स्ट, अब ये जो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर हमने अभी पढ़ा कि जिसमें कैपिटल D और कैपिटल L हम लिखते हैं, तो स्टूडेंट्स एक बार फिर से थोड़ा फास्ट रिविजन करवा देता हूं। All are possible, D plus, D minus, L plus, L minus. Again, how capital D is derived? So it is the based on the position of H and OH in on paper that is the given to you, any structure. So if any structure is given to you और उसमें H और OH कौन से position पे लिखे हैं उस हिसाब से capital D, तो capital D का मतलब क्या है कि OH is written at राइट हैंड साइड, और प्लस का मतलब क्या है, प्लस का मतलब हुआ कि प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इज रोटेटेड टू राइट हैंड साइड, कैपिटल डी अगेन OH राइट हैंड साइड लिखा है एंड प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इज रोटेटेड टू लेफ्ट हैंड साइड। चलो एल का मतलब क्या है, OH इज रिटन एट लेफ्ट हैंड साइड बट प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट इज रोटेटेड टू राइट हैंड साइड, कैपिटल एल का मतलब क्या है सेम, OH इज रिटन एट लेफ्ट हैंड साइड एंड माइनस मीन्स plane of polarized light is rotated to same left hand side. Okay students, तो इसी हिसाब से हम capital D और capital L और plus और minus sign हम generally लिखते हैं। तो आपको students ये compulsory ये आपको आना ही चाहिए, next lecture में जो भी करवाऊंगा ये इसके base का ही होगा, तो possible हो तो minimum 5 times आप ये structure अच्छी तरह से learn करो। ओके स्टूडेंट्स चलो अब इसके बाद हम देखते हैं यहां पे, इसके बाद हम देखेंगे यहां पे लिमिटेशंस ऑफ लीनियर स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज, limitations of the linear structure। अब स्टूडेंट्स लीनियर स्ट्रक्चर में
जो limitations, the first limitation है, तो first limitation ऐसे है, we know that glucose contains CHO group, glucose में CHO group present है, though glucose cannot react with, skips reagent, ओके स्किप रिएजेंट के साथ उसकी रिएक्शन नहीं हो सकती है. सेकेंड वन, ग्लूकोज कैन नॉट रिएक्ट विथ सोडियम बाइसल्फाइड. दीज बोथ ऑफ द रिएक्शंस गिव इंफॉर्मेशन अबाउट द प्रेजेंस ऑफ कार्बोनिल ग्रुप. स्टूडेंट्स आपको याद होगा कार्बोनिल ग्रुप अगर होगा तो ये दोनों रिएक्शंस पॉसिबल है विथ skips reagent as well as NHSO3 and glucose contains CHO group, it is present in actual, but here these two reactions are not given by the glucose. That means जो हमने linear structure draw किया है उसमें तो CHO group है ही, फिर भी यहाँ पे reaction possible नहीं है. तो इसका मतलब ये हुआ कि glucose में तो CHO group होना ही नहीं चाहिए, but it is present. So this structure, this linear structure cannot explain this thing कि उसमें CHO ग्रुप है फिर भी वो रिएक्शन नहीं दे रहा है. नंबर टू, ग्लूकोज उसका स्ट्रक्चर चलो आपको पता ही है, CHO then CHOH four times and then CH2OH. अगर हमने इसका असाइलेशन किया, स्टूडेंट्स आपको याद होगा प्रीवियस लेक्चर, तो उसमें CHO और नीचे CHO COCH3 how many times? 4 times and then CH2O COCH3. This is pentaacetate. This is pentaacetate. तो ये जो pentaacetate है ना, ये उसमें देखो CHO group free है, दिख रहा है? तो उसमें CHO group free है, तो उसकी CHO ग्रुप की कुछ रिएक्शंस वो नहीं दे पाता है. कौन? ग्लूकोज का पेंटा एसिटेट. तो दैट मीन्स CHO ग्रुप तो एब्सेंट होना चाहिए क्योंकि पेंटा एसिटेट में सिर्फ चेंज कहां पे होगा? OH वहीं पे होगा और यहां पे CHO है. दैट मीन्स CHO उसमें फ्री नहीं होगा. सिमिलरली यहां पे जब इन रिएजेंट्स के साथ रिएक्शन होती है तब क्या होगा? वो CHO ग्रुप फ्री नहीं होगा. ओके सो यहां पे रिएक्शन नहीं हो रही है. एंड नंबर थ्री, थर्ड नंबर है कि ग्लूकोज में अल्फा और बीटा उसके दो आइसोमर्स हैं. अल्फा और बीटा दोनों डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे, फर्स्ट है 303 सेकंड इज 373 केल्विन. तो इन दोनों टेम्परेचर पे डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म. आपको मिलते हैं लेकिन यहां पे ये एक्सप्लेन नहीं कर पाता है कि ये दोनों फॉर्म कैसे हैं. तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो फिशर प्रोजेक्शन हमने पढ़ा अभी, तो फिशर प्रोजेक्शन की यही एक लिमिटेशन है कि कुछ फैक्ट्स वो एक्सप्लेन नहीं कर पाता है. ओके यहां पे कुछ फैक्ट्स वो एक्सप्लेन नहीं कर पाता है. सो दीज आर द लिमिटेशंस, दैट्स व्हाई इट्स साइक्लिक स्ट्रक्चर इज नीडेड टू बी रिप्रेजेंटेड. ओके स्टूडेंट्स, तो अब टेक्स्ट बुक की चलो कुछ थियरी देखते थे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहां पे जो आपको स्ट्रक्चर मिलता है, जस्ट अ मिनट, तो ग्लूकोज का जो स्ट्रक्चर यहां पे आपको मिलता है, देख लो ये जो सी एच एच ओ एच, तो उसकी पोजीशन से ये डिसाइड होगा कि यहां पे देखो डी लिखा है तो उसके हिसाब से ही वो डिसाइड होता है. सिमिलरली नेक्स्ट, चलो डिस्पाइट हैविंग द aldehyde ग्रुप, डिस्पाइट हैविंग द aldehyde ग्रुप, ग्लूकोज डजंट गिव 2,4-DNP टेस्ट, स्किप्स टेस्ट एंड हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ, मतलब NHSO3 के साथ भी रिएक्शन वो नहीं देख सकता है. सेकेंड, उसका जो पेंटा एसिटेट है
वो हाइड्रोक्सिल अमाइन जिसका फॉर्मूला है NH2OH, तो वो हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ रिएक्शन नहीं दे सकता है. एंड द थर्ड वन अल्फा और बीटा. अल्फा फॉर्म इज ऑब्टेन्ड एट 303 केल्विन टेम्परेचर एंड बीटा फॉर्म इज ऑब्टेन्ड बाय द क्रिस्टलाइजेशन एट 371 केल्विन टेम्परेचर. तो इन दोनों टेम्परेचर पे फॉर्म मिलता है, तो ये फॉर्म क्या है? तो ये भी ग्लूकोज का साइक्लिक स्ट्रक्चर एक्सप्लेन नहीं कर पाता है. ओके स्टूडेंट्स, सो दीज आर द लिमिटेशंस. तो ये लिमिटेशंस आपको 2 मार्क्स में पूछेंगे, नंबर 2, 1, 2 एंड 3. सो दीज आर द लिमिटेशंस. तो आपको लिमिटेशंस लर्न करनी होगी. ओके स्टूडेंट्स, तो आज का लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट होता है. ओके, अच्छी तरह से लर्न करो मेन डी ग्लूकोज एंड सॉरी डी प्लस ग्लूकोज एंड एल माइनस ग्लूकोज का स्ट्रक्चर अच्छी तरह से लर्न करो. नेक्स्ट लेक्चर में फिर आगे साइक्लिक स्ट्रक्चर हम कंटिन्यू करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, देन गुड बाय.